आज भोल्टासर सेमी ऑटोमेटिक वाशिंग मशीन स्पिन मोटर चेंज करवार था। स्पिन मोटर प्रोब्लेम यहाँ बहुत स्लो चलता। पहला वीडियो में मुझे देखी कि इधर मोटर खराब अच्छे बोलिए मोटर खराब थी लगे कंटिन्यूटा नहीं बतू था तो मोटर खराब अच्छे बोली तो आज चेंज करवा के देखूँ। तो पहला आम नटटा खोलिक मोटर के बहरे आनु मोटर बहरे आन सारापर आम मोटर जेन कभर जेन लगी खोली देमा के खोली सारापर आम नुआ मोटर टाने लगेदेमा नुआ मोटर लगे देलापर हेतर आम जेन जगह जेनता खोली देना हेन्ता नुआ मोटर के लगेदेमा नुआ मोटर लगे सारापर हेतर देखि पारबे बहुत स्पीड किंदुची फेरिया तापर हेतर आम वाशिंग मशीन रो कवर के लगे देसु कवर नट नट लगे सारापर हेतर फेर देखि पारबे बहुत स्पीड आम एटा चलुची। जदि वीडियोटा भल लागला लाइक करो कमेंट करो शेयर करो और एंता वीडियो जदि डेली देखबा के चाहो बोले फॉलो भी कर दियो।